अब कुछ भी हो जाए लेकिन ट्रेन में समोसे नहीं खाना है। ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ, ऐसा ये वीडियो बोल रहा है। अगर आप मेरी स्क्रीन पर एक वीडियो देख रहे होंगे तो इससे आपको अंदाजा लग चुका होगा कि जो भी आप ट्रेन में समोसे बहुत ही चाव से खाते हो या अपने भूख को मिटाने के लिए खाते हो या तो स्वाद के लिए खाते हो, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद हमें नहीं लगता है कि आप अपने घर जाते वक्त किसी भी ट्रेन में आप इस समोसों का हाथ भी लगाओगे। और वैसे केवल यही एक वीडियो नहीं है, ऐसे मल्टीपल वीडियोज हैं जो मार्केट में आपको देखने को मिल जाएंगे। अगर आप इंस्टा रील स्क्रॉल करते हो तो आपको ऐसे ऐसे वीडियो देखने को मिलेंगे ट्रेन में जिससे आपको खाना खाने का मन हट जाएगा। वैसे आप इस वीडियो पर क्या कमेंट करना चाहते हो जरूर बताना।